ठीक है, इस मेरा भाई नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 14X 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, तो आप गाइस कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपको सेटिंग्स ओपन करना होगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि जो आपका फ़ोन है वह साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा एंड उसके बाद आप वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप वॉल्यूम्स को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम्स वगैरह। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो इस टाइप से आप जैसी सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।